अगर तेरा नाम नहीं आया This export over dinner. motherfucker. Parenting go away. अब बोल ना Parenting go away. यही ना बात ऑक्सी ऐसा चल लेके ओपी आइडिया कर कैसा ओपी आइडिया उधर चला गया नहीं वहां कोई जंगल के एंगल में सीखे जोन जुदा रहा है अपनी यही साइड कटेगा जोन ये हाथीन साइड 50% ऑफ द ये कहता है कि किलो एंगल साले एंगल तुम 30% ऑफ द जोन तो पानी में ही है कस्टडी क्या हो रहा है मतलब जब दरवाजा ऊपर से गाड़ी बंदे ओपन उधर 1 2 3 1 कहां पर Watch out! अरे Watch out! नहीं अभी नहीं Watch out! गाड़ी बैठने अबे वो लोग स्पॉट कर लेंगे रुक जा साथ में स्प्रे देंगे Watch 4 out. 5 दे ओपन है 1 नहीं रुक जा ओपन है ब्रो ओपन है भाई हम लोग जोन में नहीं है हम लोग जोन काट लेंगे वो चल ये Watch कंपाउंड out. जल्दी होल्ड करो जल्दी आओ जितना हो सके जल्दी 1 2 3 छोड़ मैं भी सब पानी में इधर तू आने का काम कर हाँ हम लोग के मार्क्स पे TNS से घर की मेरे ऊपर बंदा देखो कूद रहा है आदिका हां क्या नाउ वी आर एक्सपोज्ड अरे यार M24 जल्दी आ पुश होगा एजी हम पे आ सामने वालों को मारना है तुझे यार इसलिए मैं बोलता हूँ एक बंदा बोल्ट एक्शन करता है मेरे पास है मारो उसको Enemies ahead! तेरे ऊपर है नहीं तू हिल मत एम स्टार इन लोग को देना है घर वालों को एक M24 शॉट दे मैं ऊपर वाले नहीं यार ये सामने वालों को पुश मत करने देना हेलो क्यों बंदा है क्या Marked a location. पीक ले रहा है सर मैं कह रहा अब तू आ जा बेटा ये सामने वाले पीक देंगे Marked a location. चल इनकी तो फाइट होती रहेगी मैं लिख के देता हूँ इनकी फाइट गाइस Marked a location. क्या गाइस नाइस ओपी चल अब एम स्टार तू वहीं देखेगा तू वहीं देखना और सामने M24 वाला इसको चेपते रहे इसको हेडशॉट मार्क करो एक बार मार्क करो स्प्लिटेड है बहुत पीछे कहाँ पे यहाँ पे Marked a location. नहीं वो तो जनता Marked a है। location. अब हुआ अपडेट Watch out! सुनो कोई मतलब इसको दोनों Watch out! इनको आने नहीं दूंगा मेरे सामने वाले को तो फिक्स आने गाइस भाई कोई नॉक नहीं होगा हुआ तो फटाफट रख देना नहीं थोड़ा रुक के रख देना देखना कोई पुश कर रहा है के बाद रहेगा Enemies ahead. एक बंदा आ गया तुम्हारी क्या ये वो भाई ओपन नहीं तो भाई खत्म नहीं इनको और नाइस खत्म मेरे साइड से आ रहा हूं
मार्क करके मार। Watch out! Oh, nice. जी भाई। पुश नहीं पुश करना ही नहीं है अपने को। यही है क्या लास्ट है ये? ओपी भाई क्या निकाला है भाई, वो बोलते तुझे बोलते सब बोलते भाई। T1 कस्टम में तोड़ दिया भाई।